औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना 3 स्टार यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। तो माशाल्लाह जी, अज़ीज़ का फार्म से आप देख रहे हैं ये जानवरों कुर्बानी के जो जानवर हैं उनकी माशाल्लाह कैसे केयर करते हैं हम। तो सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। आप कमेंट्स बॉक्स का लाजमी इस्तेमाल करें, आपके कमेंट्स में राय हमारे लिए काबिल एहतराम है जी। तो हमारा फेसबुक पेज है जी अज़ीज़ केयर फार्म के नाम से माशाल्लाह, उसको भी लाइक एंड फॉलो करें। वहाँ पे भी आपको अज़ीज़ केयर फार्म की बड़ी खूबसूरत वीडियोस देखने के लिए मिलेंगी। तो हमारा जो फार्म है, काम है हमारा पलाई का है जी। फार्म बनाया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह और पूरे पाकिस्तान से और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने अपने बछड़े लेके दिए हुए हैं अज़ीज़ का फार्म पे पलाई के लिए। कुर्बानी के बछड़े हैं हमारे पास, तो हम उनको माशाल्लाह खिलाते पिलाते हैं, उनकी मुकम्मल देखभाल करते हैं, जिसके हम चार्जेस लेते हैं पर मंथ 12,000 रुपये। फ़िलहाल ले रहे हैं हम 11,500 रुपये और अगले साल 2022 के लिए इंशाअल्लाह ताला ईद के बाद जो हमारे पर मंथ चार्जेस होंगे वो होंगे पूरे 12,000 रुपये। तो जो भी दोस्त पाकिस्तान के अंदर हों या पाकिस्तान से बाहर हों, कुर्बानी तो माशाल्लाह सब भी दोस्त करते हैं और शौकीन होते हैं दोस्त कुर्बानी के, तो वो अज़ीज़ का फार्म पर रब्ता कर सकते हैं जी। बेहतरीन जानवरों की पलाई होती है अल्हम्दुलिल्लाह। अज़ीज़ का फार्म अपना तैयार करदा वंडा डाल रहा है जानवरों को और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों दोस्तों के साथ वज़न भी शेयर करते हैं वक्तन फ़क्तन। तो माशाल्लाह जी, हमारे जो वनडे से जानवरों का एवरेज लाइव वेट आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह वो 800 ग्राम, 1 केजी, 2 केजी, यहाँ तक ये माशाल्लाह 2 केजी तक आ रही है जी एवरेज कुछ जानवरों की। कुछ हैं हमारे पास जिनकी 1 किलो 500 ग्राम आ रही है, कुछ जानवर हैं जिनकी 1 केजी आ रही है और कुछ हैं वो 2022 वाले हैं, छोटे हैं अभी, उनकी कोई 900 ग्राम 1000 ग्राम ऐसे आ रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ केयर फार्म का वनडे का मेयार भी बहुत आला है और अज़ीज़ केयर फार्म जानवरों को अपने तैयार करदा खेतों की अल्फ़ा की है भी माशाल्लाह खिला रहा है, जिसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह जानवरों को शाइनिंग चेक करें माशाल्लाह, जैसे सूर्य की किरण ऊपर पड़ती है तो आईने की तरह चमकते हैं। तो इसके अलावा जो मेडिसन है माशाल्लाह वो गवर्नमेंट के हॉस्पिटल के शेड्यूल के मुताबिक पूरी वैक्सीन होती है। वहाँ से मिल जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर वहाँ से ना मिले तो हम बाज़ार से परचेज़ करके जानवरों को वैक्सीनेशन अल्हम्दुलिल्लाह पूरी होती है। जैसा कि आप दोस्तों के साथ वीडियो में शेयर करते हैं, पहले हमने मुँह खुर की भी की थी, उसके बाद हमने गलघोटू की भी की है और हम जानवरों की डिवर्मिंग भी करते हैं हर 3 महीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे पास जो जानवर हैं उनको हमने अब सरसों का तेल देना भी शुरू कर दिया है और कुछ जानवर हमारे पास स्पेशल प्रोटोकॉल पे हैं। स्पेशल प्रोटोकॉल का मतलब है कि हमारे पास जो जानवर हैं 400 केजी से ऊपर यानी 11 मन लाइव वेट में अल्हम्दुलिल्लाह, उनकी जो फीड है फिर वो 11,500 रुपये में मैनेज नहीं होती, जिस वजह से हमने उसका जो वंडा ज़्यादा किया है, उसको दूध पिलाते हैं, सरसों का तेल देते हैं, उनको नहलाते हैं, उनकी माशाल्लाह बड़ी केयर करते हैं हम। तो जिस वजह से उनकी फ़ीस हम ले रहे हैं ज़्यादा, 16,500 रुपये है। तो माशाल्लाह जी, जानवर वो भी काबिल रश्क हैं और जो जानवर हमारे वनडे वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो भी बड़े खूबसूरत हैं। तो ये जी माशाल्लाह हारिस साहब हैं स्वीडन से, उनका टैग नंबर 8 है जी। ये हारिस साहब का है बछड़ा जो माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत है और बड़ी लंबी बेल और कद बुत वाला है अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक करें, जानवरों को हम खरखरा करते हैं, खरखरा करने के बाद कपड़े से साफ़ करते हैं, नहलाते भी हैं जानवरों को। नहलाने की वीडियो की भी आप दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करेंगे। तो जी माशाल्लाह मेयार आप लोगों के सामने है। जो दोस्त फार्म को विज़िट करना चाहे अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ का फार्म के दरवाज़े खुले हुए हैं, आएँ, मोस्ट वेलकम। अज़ीज़ का फार्म के मेहमान बने, चेक करें हमारा माहौल,
हमारा इन्वायरमेंट जो हम जानवरों को देते हैं, हमारी फीड, हमारा भूसा, सैलेज, जो जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं और जिस तरह हम इस्तेमाल करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी दोस्त आना चाहे तो मोस्ट वेलकम। 2022 की बुकिंग भी जारी है, 2021 के जानवरों की आमद भी जारी है। कोई दोस्त अगर अभी अपना 2021 का जानवर बेचना चाहे या 2022 का जानवर बेचना चाहे तो बेच सकता है। जानवर जो भी लें आप, मोटी टांगें हो उसकी, झालर उसकी माशाल्लाह खूब हो कंबल जैसी, और नाफ उसकी हो माशाल्लाह पाँच लतिया कहा जाए तो वो गलत ना हो, ऐसा जानवर होना चाहिए। खूबसूरत कलर हो, बगैर सिंगों के हो, अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुर्बानी खूबसूरत होती है जी, अल्लाह ताला के साथ सौदे हैं जी ये। अल्लाह ताला कबूल करे तमाम दोस्तों के, और तौफीक दे अल्लाह ताला दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा कुर्बानी करने की और इस नेक काम में शरीक होने की। तो माशाल्लाह जी, जानवरों को वॉक करवाते हैं खरखरा शरखरा करने के बाद। तो माशाल्लाह बड़े प्यारे जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो सब चारे वाला कॉन्सेप्ट ख़त्म हो गया है 2022 में। हमारे पास टोटल काम जो होगा अल्हम्दुलिल्लाह वनडे पर होगा, और वनडे पर ही हम 2022 की बुकिंग करेंगे। फ़ीमेल ब्रीडिंग के लिए नहीं लेते हम। जो भी फ़ीमेल हमारे पास आती हैं वो सिर्फ़ कुर्बानी वाली होती हैं, कुर्बानी के लिए ही होंगी अगले साल भी अल्हम्दुलिल्लाह। तो माशाल्लाह जी, बड़ा ख़ूबसूरत माहौल, ख़ूबसूरत नज़ारे हैं अज़ीज़ कैफ़ फार्म के। बड़ी वसी जगह है और साफ़ सुथरा भूसा है। अल्फ़ा की है डालते हैं, सरसों का तेल लेते हैं, जानवरों को दूध पिलाते हैं और मुकम्मल मेडिसन कोर्स करते हैं इनका। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो पूरा फार्म आल ओके है जी। अल्लाह ताला ने बहारें लगाए रखी हैं। तमाम दोस्तों से दुआओं की अपील है, दुआओं में याद रखिएगा, अपना भी ख्याल रखिएगा, हमारे इस चैनल का भी ख्याल रखिएगा। तो आप लोगों की दुआओं की अशद ज़रूरत है अज़ीज़ कैफ़ फार्म को। अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीज़ कैफ़ फार्म की टीम को, अज़ीज़ कैफ़ फार्म के जितने भी मेंबर हैं, हमारी भी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको तंदुरुस्ती दे और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की राह में ख़र्च करने की तौफ़ीक दे, और अल्लाह ताला जो वो ख़र्च करें अल्लाह ताला उसको अपनी बारगाह में कबूल व मंज़ूर फ़रमाए। तो दोस्तों, इंशाअल्लाह ताला आपको अज़ीज़ कैफ़ फार्म की डेली बेस पे 3 स्टार यूट्यूब चैनल से अल्हम्दुलिल्लाह 2 से 3 वीडियो डेली बेस पे मिलेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो डेली बेस पे आप अपने जानवरों को पाकिस्तान के किसी भी, बल्कि दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हुए आप देख सकते हैं। तो जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो अभी दीजिए इजाज़त, तो अपना भी ख्याल रखिएगा और हमारे इस चैनल का भी। तो इंशाअल्लाह ताला फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।